दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि पशु भी हमें विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ प्रदान करते हैं? तटीय क्षेत्रों में रहने वाले कई लोग मछली का सेवन उनके आहार के मुख्य भाग के रूप में करते हैं। आपको यहाँ जानकर हैरानी होगी कि फसल उत्पादन प्रक्रिया के समान ही पशुओं का पालन भी घर या बाड़ी में किया जाता है। उनको उचित आहार, आश्रय और देखभाल प्रदान की जाती है ताकि वे हमें खाने के लिए स्वस्थ पदार्थ प्रदान कर सकें। यह प्रक्रिया पशुपालन कहलाती है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि पशुपालन का अर्थ है व्यापक स्तर पर पशुधन का पालन और पोषण।